ये है ऑडी की लेटेस्ट A6 2019 का मॉडल है। तो इसके जो इंजन है वो है 3000 सीसी। कीमत इसकी है तकरीबन 3,17,000। मीडियम साइज़ गाड़ी है ये, तकरीबन ई क्लास और BMW 5 सीरीज़ की टक्कर की। तो ये अकॉर्ड और कैमरी से थोड़ी सी बड़ी है साइज़ में। चलिए आपको इंटीरियर दिखाता हूँ मैं इसका। ये देख लिया। तो ये है इसका इंटीरियर, फुल LCD स्क्रीन है। ये इसका स्टीयरिंग व्हील है तो चौकोर नहीं है ये। अच्छा, स्टीयरिंग व्हील काफ़ी सारे बटन्स हैं, टेलीफोन के कमांड के बटन्स हैं, वॉइस कमांड का बटन है, और यहाँ पे भी मुख्तलिफ बटन्स हैं। यहाँ पे स्क्रोलिंग के भी ऑप्शन। अच्छा, यहाँ से आप स्क्रॉल कर सकते हैं स्क्रीन पे। ज़बरदस्त, ये तो अच्छा है। अच्छा, यहाँ पे 2 कंप्यूटर स्क्रीन हैं इसके अंदर, ऊपर और नीचे दोनों। और यहाँ पे वुड भी दी हुई है इन्होंने। अच्छा, वुड ऊपर की तरफ दी हुई है इन्होंने, सामने नहीं है यहाँ पे। वैसे पूरा AC की स्क्रीन है। एयर कंडीशनिंग स्विच ऑफ। अच्छा, ज़बरदस्त। अच्छा, यहाँ पे छोटी नॉब है, इससे यहाँ पे सब चीज़ें कंट्रोल होती हैं। सही है। अच्छा, ये इंजन स्टार्ट बटन है नीचे। फिर यहाँ पे ट्रैक्शन कंट्रोल का बटन है। ड्राइव पे आप सेलेक्ट कर सकते हैं कौन सा ऑप्शन सेलेक्ट करना है आपको, किस तरह से गाड़ी चलाना चाहते हैं आप। ये शीशे की हीटिंग के लिए बटन्स हैं, ये यूरोप में होते हैं, काम आते हैं ज़्यादा। अब यहाँ पे कप होल्डर्स होंगे इसमें। हाँ ठीक है। फिर गियर लेवर है, एक ऐसा ज़बरदस्त गियर लेवर है छोटा सा। यहाँ पे पार्किंग का बटन दिया हुआ है। यहाँ पे पार्किंग ब्रेक है, इलेक्ट्रॉनिक ब्रेक। और बीच में ये आर्मरेस्ट दिया हुआ है। जगह काफ़ी है अच्छी, सीटें भी अच्छी हैं, कंफर्टेबल। बुरी गाड़ी नहीं है। अच्छा, ये एक चीज़ मुझे अच्छी लगी, सिल्वर कलर के बटन्स दिए हुए हैं यहाँ दरवाजे पे। मैं शो नहीं हुई किस क्लास। आई थिंक ये सीट की पोजीशन। अच्छा हाँ, ये सीट की पोजीशन है। अच्छा, मैंने बटन दबाया तो मैं आपको दिखा नहीं सकता, मगर मेरी सीट जो है वो फुल एडजस्ट हुई है अभी। आपको आवाज़ भी आई होगी हल्की सी। तो हल्की सी बैठी है और लेट गई है। तो ये चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। 2 दबाता हूँ मैं, ये सीट हिलती है तो ऐसी। नहीं नहीं, 1 दबाओ तो शायद हिले। नहीं, अभी नहीं हुई। अच्छा, पहले हुई थी, अभी नहीं हो रहा। चलो खैर, मुझे बताइएगा कमेंट्स में आपको गाड़ी कैसी लगी।